आज संडे है और आज ही मुंबई इंडियन का मैच था, वो भी चेन्नई के खिलाफ। जब दीपक चाहर की गेंद पर रोहित शर्मा लंबे लंबे छक्के मारेंगे, स्टेडियम के बाहर जाके गेंद गिरेगी, वो सब देख के और मज़ा आएगा और चिल्लाएंगे और मज़ा करेंगे। लेकिन क्या बताएं, हम बहुत परेशान हैं क्योंकि हमें आज ओवर टाइम के लिए बुला लिया गया है। आज मैं रोहित शर्मा आपके लंबे लंबे छक्के को बहुत मिस करूँगा, बहुत मिस करूँगा। बस रोहित शर्मा आप अच्छे से खेलेंगे और अपना शतक पूरा करेंगे और मुंबई इंडियन को जीत हासिल कराएंगे। रोहित शर्मा रोहित शर्मा रोहित शर्मा लंबे